फीमेल फॉक्स की जब डेथ होती है तो जो मेल फॉक्स है वो पूरी जिंदगी सिंगल रहता है। स्वॉन्स अपने पार्टनर से इतना प्यार करते हैं कि उनके बीच का डिवोर्स रेट सबसे कम है। 99% स्वॉन्स का सिर्फ एक पार्टनर होता है और जैसे उनके पार्टनर की डेथ होती है वो स्वॉन भी चल बसती है। सी ऑटर्स सोते सोते भी अपने पार्टनर का हाथ पकड़ के सोते हैं ताकि सोते सोते भी वो एक सेकंड के लिए अपने पार्टनर से दूर ना हो जाएं। जब एक पेंगुइन प्यार में पड़ता है वो अपना पूरा एरिया ढूंढता है वहां के सबसे स्मूथेस्ट पत्थर के लिए, जो कि वो अपनी पार्टनर को देता है एज अ टोकन ऑफ लव। और सी हॉर्स अपने पार्टनर से इतना प्यार करते हैं कि वो सोते सोते भी अपने पार्टनर्स की टेल पकड़ के रखते हैं। वो जानवर जिनके पास बिल्कुल दिमाग नहीं होता वो जब अपने पार्टनर्स के लिए इतना ज्यादा लॉयल रह सकते हैं तो फिर आप क्यों नहीं? जानवरों से भी गई बीती हालत है क्या दिमाग की?